हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। होप आप सब अच्छे होंगे, अपना ध्यान रख रहे होंगे। आज मैं बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें शेयर करने वाली हूँ, तो चलिए पहले देख लेते हैं व्हाट आई एम गोइंग टू शेयर विथ यू। इन सभी चीज़ों का पाउडर बना के रख लीजिए। सिर्फ अदरक और गार्लिक है जिसको आपको क्रश करके डालना है। आप बाकी चीज़ों को भी क्रश करके डाल सकते हो। चलिए, अगर आपको बुखार आ रहा है या फिर आपको खांसी आ रही है या फिर आपको ज़ुकाम हो गया है, तो आप ज़रूर ये घर पे अपने ट्राई करके देखिए। इसका इफ़ेक्ट भी काफ़ी अच्छा होता है। आप इसे ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा। हम इसमें गरम मसाला डालने वाले हैं, बट बहुत थोड़ा सा, पिंच भर में डालोगे तो चलेगा। ये गरम मसाला, काढ़ा मसाला वही है जो मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखाया था। ये दो चीज़ें बहुत इम्पोर्टेंट है, तो ये दोनों क्रश करके ज़रूर डालना है। काफ़ी अच्छा होता है। आप इसे ज़रूर एक बार ट्राई कीजिएगा। Cook it till the water burn half। काढ़ा आप अपने घर पे बहुत बनाते होंगे, बट ये बहुत ट्रूली बहुत इफ़ेक्टिव है। और काढ़ा कोई भी अच्छा नहीं होता है बाय टेस्ट, बट हेल्थ के लिए वो बहुत अच्छा होता है। आफ्टर 20 to 25 मिनट्स ये हाफ़ हो चुका है बिल्कुल। अभी हम इसे कंज्यूम कर सकते हैं। इसके आगे मैं बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ डिस्कस करने वाली हूँ, तो प्लीज़ एंड तक वीडियो ज़रूर देखिएगा। जी हाँ, आप अगर चाहो तो आप इसमें तुलसी के भी पत्ते डाल सकते हो, बट हम इसमें तुलसी के पत्ते नहीं डाल रहे हैं फ़िलहाल। ये सारी चीज़ें, इंग्रेडिएंट्स जो मैंने आपको बताई, आप एक बार ज़रूर इस काढ़े को ट्राई कीजिएगा। ट्रस्ट मी, ये बहुत इफ़ेक्टिव है। और बहुत टाइम से मुझे सब पूछ रहे थे कि आप क्या काढ़ा पीते हो, आपके घर पे क्या काढ़ा बनाते हैं। तो ये काढ़ा हम पीते हैं जनरली, तो आप भी बनाइए। अगर आपको सर्दी जुकाम या खांसी ज़्यादा आ रही है तो एटलीस्ट दिन में 3 बार इसे कंज्यूम कीजिए, एटलीस्ट 3 टाइम्स इन अ डे। मैं अपना हल्दी पानी कैसे बनाती हूँ और उसमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स ऐड करती हूँ, मैंने वीडियो में सारी चीज़ें डिस्क्रिप्शन में अच्छे से बताई हैं। आप इसे दिन में एक बार ले सकते हो, आप कभी भी लो जब भी आपका मन करे, बट एटलीस्ट एक बार इसे ले लीजिए। ये हल्दी पानी आपको दिन में एक बार एटलीस्ट लेना है। आप जब भी लीजिए, जब भी आपको टाइम मिले। अगर आप स्वस्थ हैं फिर भी इसे एक बार ज़रूर कंज्यूम कीजिए इन अ डे। अगर आपको बाकी चीज़ें नहीं मिल रही हैं तो सिर्फ हल्दी डाल के भी पानी पी सकते हो। आप अगर हल्का गुनगुना वाटर लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, बट अगर आपको गुनगुना पानी गर्मी में नहीं पीना है तो स्टीम ले लीजिए और इसको नॉर्मल वाटर में भी पी सकते हैं। Here we end the video. See you in the next video. Please like, share and subscribe my channel. Thank you so much for watching this. Bye.